अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है सरफरोश। आज हम यूट्यूब के माध्यम से लेके आए हैं खांसी के बारे में। जिन भाइयों को कितनी भी पुरानी खांसी हो, 10 साल पुरानी खांसी हो या 20 साल पुरानी खांसी हो, इंशाअल्लाह ताला 8 दिन के अंदर अंदर आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है और हम आपको बताएंगे। बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है, लोगों को आजमाया हुआ नुस्खा है। ये बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है, आप इस्तेमाल करें इंशाअल्लाह ताला। देसी नुस्खा है, एकदम घरेलू नुस्खा है, आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा। हम आपको बताएंगे। हमारी वीडियो को देखने के लिए लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अंत तक देखें, पूरा देखें, कट ना करें, तभी आपको पता चलेगा कौन सा नुस्खा है। खाने का तरीका बताऊंगा, उस नुस्खे के बारे में बताऊंगा आपको। इंशाअल्लाह ताला आपको फ़ायदा पहुंचेगा और मेरी वीडियो के जरिए किसी और का फ़ायदा हो तो भी अच्छी बात है। आप भी बताना लोगों को। और ये नुस्खा बहुत ही अच्छा नुस्खा है, एकदम बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। इसका इस्तेमाल मैंने लोगों से कराया है, बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है। अब हम आपको नुस्खे की तरफ ले चलते हैं। नुस्खा आपको क्या लेना है, आपको नारियल का जो खोपड़ा होता है, नारियल का जैसे उखाड़ते हैं, नारियल का जो नारियल के ऊपर जो बाल से होते हैं वो उखाड़ते हैं, उसे बोलते क्या बोलते हैं, जहन से उतर गया है वो। आपको उसे लेना है। लेने के बाद उसको आप अच्छी तरीके से जला लेना है उसे। जब वो जल जाए, पूरा जल जाए, तो आप उसको एक कटोरी के अंदर, बर्तन के अंदर उसे इकट्ठा कर लें। इकट्ठा करने के बाद आपको एक चीज़ की और तलाश होगी। आपको क्या लेना है, शहद। आपको शहद लेना है। आपको ये तो पता होगा शहद के बारे में। शहद हर बीमारी का इलाज है, शहद हर चीज़ का इलाज है। शहद के अंदर शहद एक बहुत ही अच्छी औषधि है। शहद शहद कई बीमारियों में काम आता है। शहद बहुत ही बढ़िया शहद होता है, इसका सेवन करें, इंशाअल्लाह ताला ज़्यादा से ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुंचेगा। और खांसी के लिए उस राख को, जो खोपड़े की जो बनाई थी, नारियल के ऊपर जो बाल से होते हैं, उसकी राख लेकर आप शहद में मिला लें। और कितनी भी पुरानी खांसी हो, 10 साल पुरानी खांसी हो, 20 साल पुरानी खांसी हो, 15 दिन का सेवन करें आप। 15 दिन के अंदर ही अंदर इंशाअल्लाह ताला आपको उस खांसी से निजात मिलेगी। और 15 दिन के अंदर अंदर आपको फ़ायदा मिले, आप उसका इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें तो बेहतर रहेगा। कितनी भी पुरानी खांसी हो, आपको जाहिर सी बात है, जो ज़्यादा पुरानी खांसी होगी तो आपको ज़्यादा दिन तक खानी पड़ेगी। मगर इंशाअल्लाह इतनी उम्मीद है मुझे कि 15 दिन के अंदर अंदर आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। खांसी नाम के लिए आएगी और ये बेहतरीन औषधि है, एकदम बहुत ही ज़बरदस्त औषधि है। इसको बनाने के लिए आपको क्या करना है, कहीं नहीं जाना है, अपने घर में ही बनाना है। मार्केट जाना है, मार्केट से नारियल के खोपड़े लेके आना है, जो बाल होते हैं उन्हें लेकर आना है। लाने के बाद और उसको जलाने के बाद आप शहद में मिश्रण कर लें। उसका मिश्रण करने के बाद आपको आपकी दवा बनकर तैयार हो जाएगी। आप इंशाअल्लाह ताला इसका सेवन करें, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताएं इसका सेवन। बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है ये। मेरा नाम सरफरोज। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। मैं नया यूट्यूब पे आया हूँ, इंशाअल्लाह ताला ऐसे ही दवाई बताता रहूँगा आपको।